हेलो गाइस, समय कितना इम्पोर्टेंट होता है। एक एक सेकेंड के लिए किसी की जान बच जाती है। आप इस वीडियो में पूरी तरह से देख सकते हैं और पूरा वीडियो को दोस्तों को भी जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी पता चले कि एक सेकेंड की कीमत कितनी होती है। आप देख सकते हैं कि एक सेकेंड के कारण से आदमी की जान भी बच रही है। तो गाइस, आप जरूर वीडियो को शेयर करें ताकि वो किसी भी बाइक वगैरह से चलाए तो सावधानी पूर्वक चलाएं और वो एक सेकेंड के महत्व को भी समझें।